आज तो सर्दी ने परेशानी कर रखा था, बट यार क्या ही कर सकते हैं, सर्दियाँ तो होती रहती है। बट मैंने क्या ट्राई किया, वाह, मुझे इंस्टेंट रिलीफ मिला। यह है भ्रमण मुद्रा। आपको अपनी तर्जनी उंगली को अंगूठे के बेस के पास और मिडल फिंगर को ऐसे अंगूठे के साइड में ऐसे टिप पे, और बाकी दो उंगलियां सीधी रहेगी। सच में यार, आयुर्वेदा को कौन ही बीट कर सकता है। मुझे तो इंस्टेंट रिलीफ मिला है। आपको भी सर्दी हो तो आप भी ट्राई करिए। फिर मिलेंगे, बाय बाय, नमस्ते। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।